We design a beautiful home is the one that pleases a soul of the people who live there. It's a feeling of comfort in tune with your surrounding. Hi, I'm Yashashri, an interior designer working at BVM. Today, I'm here to give you a walkthrough of our recently completed project of Mr. and Mrs. Vikram Kirad. Mr. Vikram Kirad is a businessman who owns multiple factories in Pune, and Mrs. Rashmi runs her beauty salon. Vikram, Mr. and Mrs. Kirad's son, pursuing his engineering in Symbiosis Pune. This is a 4.5 BHK flat at Posh Sofanbad area in Pune. Flat is roughly 2500 plus square feet with two balconies. The whole house is designed with fusion of European and modern contemporary style. Come, let's have a tour of this beautiful house. At the entrance of the home, a well-appointed shoe rack with stylish paneling greets you, offering a convenient and organized storage solution for footwear. Above the shoe rack, a tastefully designed nameplate adds a personalized touch. Welcome to a foyer that embodies a harmonious blend of contemporary design and elegant assets. A standout feature is the designer mirror, serving as the centerpiece of the foyer area. The combination of the green wall lights, console finished with veneer, and the exquisite false ceiling with PVC louvered paneling and profile lights creates a truly captivating environment. Living area. Behind the sofa, an accent wall commands attention with its captivating design featuring a charcoal sheet. The charcoal sheet, with its deep and rich texture, adds a touch of contemporary flair to the space. To further enhance the aesthetic appeal, traditional moldings adorn either side of the accent wall, infusing a hint of classic charm and elegance. This house is fully automated, including entire light and the curtains. Living and dining area is having modern touch with some traditional elements. Dining, the combination of the mirror wall paneling and the console table creates a dynamic and visually appealing focal point in the dining area. The reflective surface of the mirrors adds depth and glamour, while the console table provides a practical and decorative element. This design choice creates a captivating and luxurious ambience that elevates the dining experience. The Indian setting typically consists of low-level sitting furniture, such as cushions, bolsters, or floor mats, arranged in a circle or along with walls. This cozy sitting options provides a relaxed and informal atmosphere, encouraging conversation and connection. Adding to the traditional appeal,
Jarokas adorn the walls around the sitting area. These intricately designed windows feature delicate lattice work or carvings, allowing light to filter in while offering a glimpse of the outdoors. The balcony designed with planters, a fountain, rafterfall ceiling, jhula, and neon wall lights creates a harmonious blend of nature, comfort, and style. It invites you to immerse yourself in a tranquil outdoor space where you can relax, recharge, and enjoy the beauty of your surroundings. Landscaping of the balcony garden was the key desire of Mrs. Girard. She wanted something absolutely natural yet without any maintenance. So we have actually designed the whole balcony using all artificial plantations. सब start ऐसे हो गया, सारा design तो सब देखने की balcony तो होने का ही नहीं, फिर सर को तो सर ने भी दो तीन design वगैरह बताए थे, लेकिन कुछ पसंद नहीं आ रहा था, लेकिन सर बोले करेंगे करेंगे ये करके, फिर लास्ट में सर ने बोल दिया कि मैम आपको जो मैंने जैसे सर को एक्सप्लेन करा कि सर मुझे ऐसे बालकनी में झूला ये सारे ऐसे चीज़ें चाहिए, तो उन्होंने वैसे के वैसे सारे बना के इतना मस्त ये किया और अभी ये पार्ट इतना ये हो गया मैं बालकनी का कि मॉर्निंग की चाय तो फिक्स ही है इधर की, शाम को बैठने हम दोनों साथ में चाय इंजॉय कर रहे वगैरह, तो बहुत मस्त बालकनी हमारे घर का। फिर जो भी अभी गेस्ट आते तो वो तो पहले ही बता देते कि आपका बालकनी तो एकदम मस्त ही हो गया, मतलब जैसे बंगलों की जो चीज़ें रहती वो फ्लैट में देखने सारी मिल गई है, ऐसे कि बंगले की ज़रूरत ही नहीं है कि गार्डन चाहिए, सारी चीज़ें सर ने सब जो चाहिए थे सिर्फ हमने वर्ड्स में बताया सर को, और सर ने बताया आप हम पे छोड़ दो मैम आपका क्या है वो, पर सर ने सब वैसे ही उससे बढ़िया सब अच्छे करके बताया ऐसे, तो थैंक यू विशाल सर, थैंक यू सो मच। Bedroom. The combination of the canopy bed, black and golden color scheme, and specific shoe shelves with profile lights creates a luxurious and stylish atmosphere in the son's bedroom. It reflects European influences, exuding an air of sophistication and elegance. The room provides a comfortable and visually stunning space. Relax, sleep, and showcase his shoe collection. With attention to detail and a cohesive design, Sun's European style bedroom will become a haven of style and comfort, reflecting his unique personality and taste. Thank you.
So 99 out of 100 people would not want black in their bedroom. But when Vikrant came to us with the concept picture that how he wanted his room to look like, it was dark themed and European themed. As well as he had a lot of footwears to show, and we had to infuse modern design along with the European theme. So we have designed the space with a fusion of modern and European style, and the theme being split complementary with black as the main theme color. Home theater, welcome to your very own in-house home theater, a dedicated space designed for the ultimate cinematic experience. This custom designed theater room brings the magic of the big screen right into the comfort of your home. Whether you are hosting a gathering with friends and family or simply enjoying a solo movie marathon, your in-house home theater with power recliners guarantees a luxurious and immersive experience that rivals the best commercial cinemas. Sit back, recline, and let the magic of the movies unfold before your eyes. Welcome to the master bedroom, a luxurious retreat filled with elegant and touches. The centerpiece of the room is a canopy bed, exuding a sense of opulence and sophistication. The combination of the canopy bed and the wardrobe highlighted with golden teepatti creates a harmonious blend of elegance and sophistication. Guest bedroom. Whether your guests are seeking relaxation or a productive environment, this thoughtfully designed guest bedroom provides a welcoming and versatile space for their comfort and convenience. The combination of the mirror bed back wall and the dedicated study space creates a multifunctional guest bedroom that caters to both restful nights and productive work or study sessions. Hi, मेरा नाम विक्रम किराड़े, ये मेरी वाइफ रश्मि. हेलो. हम लोग काफ़ी सालों से हमारा एक ड्रीम होम बनाने की कोशिश कर रहे थे. फिर कुछ साल पहले, एक दो साल पहले मुझे ये फ्लैट नज़र आया. इसका हॉल, इसके रूम्स देख के काफ़ी पसंद आने के बाद हमने इसे उस टाइम खरीद लिया. लेकिन वहाँ से हमारी सच में जर्नी चालू हो गई कि इसे कैसे बनाए, कितना खूबसूरत दिखना चाहिए, क्या आइडियाज़ होने चाहिए. देन वी स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग. हम लोग ने गूगल पे जाके कुछ ढूंढने चालू किए कि भाई कौन से इंटीरियर वाले पूना में अच्छे हैं. और दो तीन हम लोग ने शॉर्टलिस्ट करने के बाद हमने कुछ उनके डेमोज देखे, क्या उन लोग बनाते हैं. और जब हम लोग ने जब BBM के ऑफिस गए थे, दैट टाइम वी सॉ दैट डिज़ाइंस. फिर उनसे इंटरेक्शन हो गई और हमें कहीं लगा कि दे कैन डू जस्टिस फॉर आर रिक्वायरमेंट. और वहीं से हमारी जर्नी शुरू हो गई. फिर बाद में हम लोग के काफ़ी इंटरेक्शंस हुए कि कैसे होना चाहिए. उनके आर्किटेक्ट्स ने आके हमारी डिमांड समझ ली कि बाबा इनका मॉडर्न टाइप चाहिए या इनको कैसे बेडरूम्स किस तरह से चाहिए. फिर उन्होंने हमें से डिज़ाइन शेयर किए और वहीं से फिर वो सिलसिला चालू हुआ कि फिर चूज़ करने के लिए हर एक शॉप्स जाने लगे हम लोग.
फर्स्ट तो हमारे साथ मतलब विशाल सर इनके टीम राजेश सनी साथ उनके साथ हमारा स्टार्ट हो गया सब टाइल्स सब सिलेक्शन वगैरह इसमें साथ मतलब उन्होंने भी हर टाइम हमें हमारे टाइम के हिसाब से टाइम दिया सिलेक्शन में हर चीज़ के लिए कभी सर तो काफ़ी टाइम रहने के सिमरन रहने की हर चीज़ मतलब सिर्फ आप हमने बता दिया सर को कि सर हमें ऐसे ऐसे हमारा तो चाइवन या हॉल का इंडियन सीटिंग है तो सर हमें ऐसे इंडियन सीटिंग है उसका डिज़ाइन सर ने इतने अच्छे से किया बालकनी सर बालकनी में एक ये रहता है कि ग्रास है लेकिन सर ने उसका इतना मस्त ये कर दिया कि हैप्पी प्लेस ये है और जब मतलब अभी तो मैं इतना खुश हूँ कि जब हमने डिसीजन लिया था दो हमारे फाइनल हुए थे तो हम दोनों वही ये करते कि हम इन्हें करेगा विशाल सर से ये करें लेकिन ऐसे सर को देखने के बाद थोड़ा पॉजिटिव ही होता कि नहीं सर कर सकते हमारा घर जैसे हमें चाहिए तो मैं प्राउड भी और बहुत हैप्पी भी हूँ कि हमने डिसीजन सही लिया कि जो हमारा घर है क्योंकि एक तो ड्रीम एक ही बार होता है घर का मतलब सर का तो मुझे इतनी छोटी छोटी चीज़ें है कि इवन ये सिलेक्शन के टाइम भी घर का इधर हम लोग रात के 10-10 बजे तक सर बैठ के ये किया है कि मैम ये अच्छा लगेगा वो अच्छा लगेगा कलर बोलो छोटे छोटे ये चीज़ें पन मतलब सर साथ में आके बहुत सर ने हेल्प की है ऐसे हमारे जो भी मेहमान घर पे आते हैं दे आर सो वी फील सो प्राउड जब वो हमें कहते हैं अरे यार ऐसा घर हमने हमारे लाइफ में देखा नहीं उन्होंने कई बंगलोज भी देखे लेकिन हमारे जैसे होम थिएटर हमारे जैसी बैल्कनी कहीं नहीं किसी के पास सो इन शॉर्ट वी आर सो प्राउड कि दैट हम लोग ने बीबीएम के साथ ये टाइप किया एंड द जर्नी वॉज सो हैप्पीली एंडेड नाउ टाइम भी बहुत लगा घर को तो सारे हमारे गेस्ट हमारे सिस्टर सारे पूछने के ऐसे कौन सा तुम्हारा ताजमहल बन रहा है तो हमने तो किसी को बताया नहीं लेकिन जब देखा तो सच में अभी हमारे घर का नाम यहाँ बाबा ताजमहल ही गिर गया है ऐसे तो जो भी बोलते हैं ताजमहल कराते हैं करके तो थैंक यू सर और आपकी सारी टीम कि आपने हर छोटी चीज जो हमें चाहिए थी कि बेडरूम में सर को बताया सर सिर्फ बताया कि ऐसे चाहिए और सर आपने वो करा के पूरा कराया है हर छोटी चीज़ के लिए एक और यूनिक चीज़ हमको सजेस्ट की थी बीवीएम ने कि हमारा घर के नज़दीक काफ़ी गोपालबाग एरिया में रेलवे लाइन है सो देर इज दिन में कम से कम 24 बार ट्रेन जाती है तो बीवीएम ने हमें सजेस्ट किया था कि यहाँ पे आपको साउंड प्रूफ ग्लास लगाना चाहिए एंड आफ्टर पुटिंग दैट ग्लास अभी हमको आवाज़ का कोई टेंशन ही नहीं रहा है घर में दूसरी चीज़ सबसे अच्छी हमारे ये फ्लैट के लिए हुई है कि उन्होंने हमें ऑटोमेशन सजेस्ट किया था अभी मुझे कोई चीज़ ऑन करनी हो ऑफ करनी हो या टोटल घर के बाहर जा रहा हूँ तो एक मोबाइल पे गुड बाय टाइप कर बटन दबाने से एवरीथिंग इज सॉर्टेड आउट सो वी डोंट हैव टू हमको बार बार जाके बटन चालू करना बंद करना वो हेडेक ही नहीं है ऑन द कॉन्ट्रेरी हमारा कर्टन भी जो है वो भी हमारा ऑटोमेशन पे उसके लिए भी हमको उठ के जाना नहीं पड़ता है सो ये ऐसे छोटे छोटे आइडियाज भी हमें बीवीएम के थ्रू मिल गए जो हमारे पास पहले ऐसे कभी हमने कंसेप्ट देखी नहीं थी हमारे पुराने घर पे या हमारे कोई दोस्त के घर पे भी तो ये एक अच्छी चीज़ हुई हमारे साथ और ऐसे काफ़ी आइडियाज हैं क्योंकि हम अब उनको कोई भी चीज़ बोलिए कि हमें ये बनाना है सो दे कम अप विद एटलीस्ट 5 आइडियाज कि आपको ये भी है ये ऑप्शन है ये ऑप्शन है ये ऑप्शन है आप उसमें से आपका बेस्ट चूज़ कीजिए उसमें भी हम चूज़ करने के बाद भी वो हमको एक्सप्लेन करते कि ये आपने लिया इसका क्यों अच्छा दिखेगा या क्यों अच्छा नहीं दिखेगा वो आखिरी तक आपको समझा के आपका बेस्ट में बेस्ट दिलाने की कोशिश करते इतना ही नहीं कि छोटे छोटे नियॉन लाइट्स भी हमारे बालकनी में जो लगी है वो सिलेक्शन के लिए भी वो खुद आते ऐसा ही नहीं कि एड्रेस बता दिए आप जाओ आपका लेके आओ सो इट इज़ लाइक दे आर मेकिंग देयर ओन हाउस नॉट योर हाउस सो दैट्स व्हाई इट इज़ अ वेरी ट्रस्टवर्दी कंपनी एंड लाइक फैमिली नाउ दे हैव बिकम अ फैमिली एक्सटेंडेड फैमिली ऑफ किराट्स सो वी लव बीवीएम एंड वी आर गोइंग टू मेक माई अदर रिलेटिव्स ऑल्सो गो टू बीवीएम ओनली फॉर देयर न्यू रिनोवेशंस जैसे अपने हमारे घर में हर एक की कोई पसंदीदा चीज़ बनी है जैसे माय वाइफ लाइक्स बालकनी उसका लिविंग रूम उसका बेडरूम मेरा बेटा तो होम थिएटर उसकी रूम छोड़ता ही नहीं बिकॉज उसकी रूम तो रॉयल पैलेस जैसी है तो मैंने भी मेरे लिए एक रूम मांगी थी रूम नहीं बल्कि एक छोटा सा एरिया जो इतनी अच्छी तरह से हुआ है जो मेरा बार है इट इज़ द मोस्ट ब्यूटिफुल प्लेस अकॉर्डिंग टू मी इन माई हाउस विच वॉज डिजाइंड बाई बीवीएम और ये बार आप बिलीव मी पूरे पुणे में या इंडिया में किसी के पास ये डिज़ाइन का बार आपको देखने भी नहीं मिलेगा और मैंने उनको रिक्वेस्ट की किसी को बना के भी नहीं देना है वापस ये सो प्लीज़ बीवीएम डू नॉट कॉपी माय डिज़ाइन टू किसी को नहीं देना ये यूनिक होना चाहिए थैंक यू थैंक यू सो मच सर एंड मैम फॉर योर काइंड वर्ड्स
It was great working with you. Thank you for trusting us, giving us opportunity to design your dream home. We Williamites are happy for your support and coordination. Thank you. To all viewers for watching this video, please like, share and do subscribe our channel. Thank you.